गाइस आज जो पीसी बिल्ड हो रहा है 14 जनरेशन इंटेल का 14 जनरेशन के साथ बिल्ड हो रहा है और वो भी प्राइस एग्रेसिव 4060 Ti के साथ में और प्राइस जो होने वाला मात्र 68,000। इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किया हम बताने जाए। इंटेल की तरफ से आने वाला 14400F प्रोसेसर है। मदरबोर्ड की जो बात करते हैं B760 गीगाबाइट की AX मदरबोर्ड है। इसके अंदर रैम की जो बात है 3 4 16 GB 5200 MHz रैम है। SSD की जो बात करते हैं 1TB Gen 4 SSD है। कूलर की बात करते हैं AG400 कूलर लगा हुआ है। ग्राफिक्स कार्ड जो हम बात करते हैं 4060 Ti गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 8GB कार्ड है इसके अंदर। और कैमरा की जो हम बात करते हैं 4 मंजिला सर्कल की कैबिनेट है। इस टाइप का यदि पीसी चाहिए आप लोगों को तो अपना गेमिंग लैपटॉप और ले जाओ 102 95 नए रूप